बिस्मिल्लाकम प्यारे और दोस्तों आज हम आपको हजरत अली और फता का फता हजरत अली अली और पहलवान पहलवान का को बादशाह कहने पर कत्ल के इरादे से आया नादरी ये सब जानने के लिए हमारी वीडियो पूरी देखिए और हमारी वीडियो की नहीं कीजिएगा प्यारे दोस्तों एक बार ऐसा भी आया था कि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा से मुकाबला करने के लिए एक ताकतवर तथा पहलवान तथा को बहुत बड़ी लालच देकर बुलाया गया था जो कि बड़ा ही जबरदस्त दलेर और नामी ग्रामी पहलवान था पता पहलवान कौन था किसको क्या लालच दिया गया था और किसने दिया और इस पहलवान से हजरत अली रजी अल्लाह ने कैसे मुकाबला किया था ये पूरा नादरी कबूब के करीब एक कबीला आबाद था इस कबीले का एक सरदार था जो कि इस हिस्से का बादशाह भी था और हजरत अली रजी अल्लाह तहा से बहुत भुगत और हसद रखता था, और काफर था। इसने हजरत अली ताला अन्हा को करवाने के लिए अलग -अलग पहलवान बुलवाए और इन पहलवानों की आपस में कुश्ती करवाई जिनमें से एक पहलवान ने मुख्य मुल्कों से आए हुए बड़े बड़े पहलवानों को हरा कर मुकाबला अपने नाम कर लिया जो पहलवान जीत चुका था इसका नाम फता था बादशाह इसकी बहादुरी से बहुत मुतासर हुआ और उस दिन फता को आराम करवाया फिर इसे बुलाया अब इस पहलवान से कहता है बात सुनो अब मैंने तुम पर इतना खर्च किया है इतने पहलवान मंगवाए इसकी वजह क्या थी क्या तुम जानते हो पहलवान ने कहा नहीं मैं वजह नहीं जानता बादशाह ने कहा मैं अपने लिए कोई पहलवान नहीं रखना चाहता बल्कि मैं एक शख्स से नफरत करता हूँ इसकी पहलवानी बड़ी मशहूर है अब ये बात गौर है कि हजरत अली रजी अल्लाह का जिक्र पहलवानों में क्यों किया गया इस बादशाह के कहने पर इसके दो दरबार में अदीब था इसने हजरत अली रजी अल्लाह के बारे में यही लिखा था वो बहुत बड़ा पहलवान है ताकतवर है इसलिए बादशाह ने भी पता को यही कहा कि अली एक पहलवान है और तुम इससे मुकाबला करो इसके साथ जंग करो इसे कत्ल करके इसका सर मेरे पास ले आओ अगर तुम ऐसा करता है तो मैं तुम्हें अपनी बेटी का रिश्ता दूंगा और अपनी सल्तनत का आधा हिस्सा तुम्हें दे दूंगा और मुझे फकर होगा कि मेरा दामाद है। एक दूसरी रवायत में ऐसा आता है कि बादशाह पहलवान का चच्चा था और ये नौजवान अपने चच्चा की बेटी पर आशिक हो गया जो के अपने पास गया और कहा के चच्चा जान मुझे आपकी बेटी बहुत पसंद है मैं इसका हाथ मांगने के लिए आया हूँ बादशाह ने कहा कोई बात नहीं लेकिन इसका महर बहुत भारी है नौजवान ने कहा जो कुछ भी हो मुझे कबूल है बादशाह ने कहा मदीना शहर में मेरा एक दुश्मन है इसका सर मेरे पास लाओ फिर मैं अपनी बेटी की शादी तुम्हारे से कराऊंगा जवान ने कहा चचा जान आपके दुश्मन का नाम क्या है बादशाह ने कहा अक्सर लोग इसे अली इब्ने अबी तालिब के नाम से जानते हैं जवान ने फौरन घोड़े के ऊपर जेन रखी और तीन तलवार नेजा और कमान के साथ मदीने की तरफ जब शहर के नजीक पहुंचा तो देखा कि एक अरबी जवान में बागवानी व चला रहा है वो अरबी जवान के नजदीक गया और कहा ए मर्दे अरब क्या तुम अली को तो जानते हो अरबी ने कहा क्या तुम पहले इससे मिल चुके हो इसने कहा नहीं कभी इसको देखा है इसने कहा नहीं फिर अरबी जवान ने कहा अली से क्या काम है इसने कहा अपने चाचा जो के सचा का बादशाह है इसके लिए अली का सर लेने आया हूँ क्योंकि इसने अपनी बेटी का महर अली का सर करा दिया है जो कि मुझे बहुत महबूब है अरबी जवान ने कहा तुम अली का मुकाबला कर सकते हो इसने कहा क्या तुम अली को जानते हो अरबी जवान ने कहा जी हाँ हर रोज इसके साथ होता हूँ और हर रोज इसको देखता हूँ इसने कहा अली कैसी है बत रखता है कि मैं इसका सर तम से जुड़ा नहीं कर सकता अरबी जवान ने कहा मेरे घर जितना इसका कद है और दिशामत भी मेरे अंदाजा के मुताबिक है के अंदाजा तुम्हारी तरह है तो फिर कोई मसला नहीं अरबी जवान ने कहा पहले तुम मुझे शिकत दो फिर मैं तुमको अली का पता बताऊंगा। ठीक है एक काम करो तुम पहले मुझसे लड़ो अगर जीत गए तो अली से मुकाबला कर लेना क्योंकि अली का पता इस वक्त सिर्फ मेरे अलावा और कोई नहीं जानता और ये सिर्फ मुझे ही मालूम है कि अली इस पर कहाँ है पता ने कहा ठीक है अब एक तरफ पता और दूसरी तरफ वो अरबी जवान जिसने बड़े बड़े पहलवानों को हराया था पता ने कहा कि से लड़ना चाहते हो नौजवान ने फरमाया तुम्हारी मर्जी इसने कहा अच्छा तलवार तो आपके पास है नहीं नौजवान ने फरमाया तो तलवार छोड़ दे मेरे पास बेलचा है तो तलवार से लड़ मैं बेलचे से लड़ता हूँ मेरी तरह से ये बेलचा तेरी तरवार का मुकाबला करेगा पता ऊंची आवाज में हंसा और कहा क्या तुम इस बेलचे से मुझे दोगे तैयार हो जाओ लगता है बड़े बहादुर हो अगर तुम इतने बहादुर हो तो अली कितना बहादुर होगा शमशीर को नयाम से निकाला फिर पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है अरबी जवान ने जवाब दिया अब्दुल्ला और तुम्हारा नाम क्या है इसने कहा बता और इसी लम्हे तलवार के साथ अब्दुल्ला पर हमला कर दिया अब्दुल्ला ने चश्मोन में इसको कंधे और बाजू से पकड़ा और आसमान की तरफ बुलंद किया और जमीन पर दे मारा और तलवार अपने हाथ में लिया और बुलंद किया अचानक देखा कि पता के आंखों से आंसू जारी हो रहे हैं। अरबी जवान ने कहा क्यों रो रहे हो पता ने कहा मैं अपने चचा की बेटी का आशिक था आया था ताकि अली का सर अपने चचा के लिए ले जाऊं ताकि वो मेरी बुख्तर मुझे दे लेकिन लगता है अभी आपके हाथों से मारा जाऊंगा अरबी जवान ने हता को बुलंद किया और कहा आ जाओ इस तलवार से मेरा सर अपने चचा के लिए ले जाओ इसने पूछा तुम कौन हो अरबी जवान ने फरमाया जिस अली को तुम ढूंढ रहे हो मैं ही असदुल्ला गालिब अली इब्ने अभी तालिब हूँ अगर मेरे सर की वजह से खुदा के बंदों में से किसी का दिल शाद होता है तो मैं हाजिर हूँ कि मेरा सर तेरे चचा की बेटी का हक महर हो जाए पता जोर जोर से रोने लगा और हजरत अली रजी अल्लाह तला अनहा के कदमों में गिर कर कहने लगा ए अली रजी अल्लाह तला अनहा इतनी मुद्दत के बाद इतने अरसे के बाद कोई रहबर मिला कोई रहनमा मिला है कोई पैर मिला है और मैं एक औरत की खाती इसकी गर्दन उतार दूं ये नहीं हो सकता या अली आया तो था आपको कत्ल करने और आया तो था आपको हराने लेकिन मैं तो खुद कत्ल हो गया हूं खुद हार गया हूं आज मुझे कलमा पढ़ाएं मैं मुसलमान होना चाहता हूं आप मुझे कलमा पढ़ाएं मैं मुसलमान होना चाहता हूं हजरत अली रजी अल्लाह तआला अनहानी कलमा पढ़ाया और फरमाया पहले तेरा नाम पता था अब क्या रखू पता नहीं कहा जो मंजूर नजर हो वो नाम रख दे हजरत अली रजी अल्लाह मुस्कुराए और पता पहले तो पता था, आज मैं तेरा नाम कंबर रखता हूँ और इस तरह पहलवान दो हजरत अली रजी अल्लाह को बादशाह के कहने से कत्ल करने आया था पता कंबर कर, कहलाने लगा और इसने सारी जिंदगी हजरत अली रजी अल्लाह की में गुजार दी हजरत रजी अल्लाह अनहा का गुलाम हो गया प्यारे और मौजूद दोस्तों हमारी वीडियो आप सबको पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में सुबह अल्लाह और अल्लाह अकबर लाजमी टाइप करें